الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ذی وقار صدر اجلاس، اسٹیج پہ جلوہ افروز علماء کرام، آج کے اس عظیم الشان تاریخ ساز اجلاس کے نقیب اجلاس حضرت حافظ قاری مجاہد حسنین حبیبی مد ذل العالی، جو اس وقت ملک ہندوستان کے بہت چہیتے نقیب بن چکے ہیں، ہر پروگرام والوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ کسی طرح سے حبیبی صاحب کا پروگرام مل جائے، جن کی نقابت پروگرام کی کامیابی کی ضمانت ہوتی ہے. آپ کے یہاں آپ کی کوششوں پر، آپ کے مخلصانہ دعوت پر وہ تشریف لائے، اور ساتھ ہی ہندوستان کے باوقار شہرۂ آفاق شاعر جناب دل خیر آبادی، جو اس وقت صرف نوجوانوں کے دلوں پہ نہیں بلکہ بوڑھوں کے دلوں پہ بھی، بچوں کے دلوں پہ بھی حکمرانی کر رہے ہیں، جناب دل خیر آبادی، وہ بھی آپ کے درمیان تشریف رکھتے ہیں. اور میرے بعد ایک بہت عظیم مقرر حضرت مولانا ساجد صاحب چترویدی، جو پٹنہ سے تشریف لائے ہیں، ان کا خطاب بھی ہونا ہے. تھوڑی دیر کے لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اس امید کے ساتھ کہ بڑی توجہ سے آپ میری بات سنیں گے، اور اس ارادے سے سنیں گے کہ جو باتیں کہی جائے گی اس پر عمل کریں گے. عمل کریں گے انشاءاللہ. کتنے لوگ عمل کریں گے، ذرا ہاتھ اٹھا کر بتائیے. ماشاءاللہ، سب کا موڈ صحیح ہے نا؟ بالکل موڈ صحیح ہے. دیکھیے، موڈ کا صحیح رہنا بہت ضروری ہے. موڈ صحیح رہے تو سب کام صحیح ہوتا ہے. اور موڈ صحیح کہاں سے ہوتا ہے؟ میں ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ سناتا ہوں. حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی مد ذل العالی، جو بہت عظیم شخصیت ہیں، حضرت والا اس واقعے کو بہت بیان فرماتے ہیں. توجہ سے سنیے. ایک صحابی رسول جو مزدور پیشہ تھے، مزدوری کیا کرتے تھے. بہت سے مزدور جو مزدوری کرتے ہیں، وہ صبح کے وقت اپنے گھر سے نکلتے ہیں، مزدوری کے ارادے سے بازار میں جاتے ہیں، قطار میں لگتے ہیں. بہت سے ایسے ہوتے ہیں جنہیں مزدوری مل جاتی ہے اور انہیں کام مل جاتا ہے، اور بہت سے مزدور ایسے ہوتے ہیں جنہیں کسی دن کام نہیں ملتا اور وہ مایوس واپس بھی لوٹ جاتے ہیں. آپ میں سے جو لوگ مزدور ہوں گے ان کو اس کا تجربہ ہوگا. شہروں میں صبح کے وقت چلے جائیے، چوک پہ، چوراہے پہ،
معمار لوگ، مستری، لیور اور دیگر کام کرنے والے مزدور وہاں پر چوراہے پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، جمع ہو جاتے ہیں، اور لوگ اپنی اپنی ضرورت کے مطابق مزدوروں کا انتخاب کر کے اور انہیں اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک مزدور تھے، مزدوری کے ارادے سے اپنے گھر سے نکلتے ہیں، کام کے تلاش میں اپنے گھر سے نکلتے ہیں۔ بیگم صاحبہ گھر سے نکلتے ہوئے فی امان اللہ کہہ کر کے اور رخصت کرتی ہیں۔ یہ ہمارے اسلام کا یہ طریقہ ہے۔ دیکھیے مذہب اسلام کی خوبصورتی کیا خوبصورتی ہے، اسلام کا طریقہ کیا ہے، شریعت کیا سکھاتی ہے۔ میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ جب کوئی مرد اپنے گھر سے کسی کام کے لیے گھر سے نکلے تو چاہے عورت اس کا شوہر ہو یا باپ ہو یا بھائی ہو یا بیٹا ہو، سنت یہ ہے کہ گھر کے دروازے پہ پردے کا خیال کرتے ہوئے گھر کے دروازے تک آئے، چھوڑنے کے لیے آئے، اور فی امان اللہ مسکرا کر کے اور فی امان اللہ کہہ کر کے مرد کو اپنے گھر سے رخصت کرے۔ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے مزدوری کے ارادے سے کام کے تلاش میں نکلتے ہیں اور ان کی بیوی گھر کے دروازے پر آتی ہے اور فی امان اللہ کہہ کر کے اور رخصت کر دیتی ہے، مسکرا کر رخصت کر دیتی ہے۔ وہ مزدور صحابی کام کے تلاش میں نکلتے ہیں اور شام کے وقت جو ہے تھوڑی اداسی کے ساتھ، مایوسی کے ساتھ اپنے گھر واپس لوٹتے ہیں۔ گھر پہنچنے کے بعد اپنی بیوی سے کہتے ہیں کچھ کھانے کا انتظام ہے، کچھ کھانے کی چیز ہے تو وہ دے دو، مجھے بھوک لگی ہے، مجھے بھوک لگی ہے۔ بیوی نے کہا کہ کیا کوئی مزدوری نہیں ملی، آج کوئی کام نہیں ملا؟ بڑی مایوسی سے وہ صحابی جواب دیتے ہیں کہ نہیں نہیں، آج کہیں کوئی کام نہ مل سکا اس لیے واپسی ہوئی۔ بیوی کہنے لگی میں نے تو آپ کو کل ہی بتائی تھی کہ گھر میں کھانے کے لیے اب کچھ بھی نہیں ہے، گھر میں ایک دانہ نہیں ہے جس کو میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ اس کو سننے کے بعد وہ صحابی مایوس ہو گئے، اداس ہو گئے، دل دل میں وہ سوچنے لگے میں تو برداشت کر لوں گا، میں تو بھوکا رہ جاؤں گا، لیکن بیوی کے کیا ہوگا، یہ ایک عورت ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کے حق کے ساتھ جو ہے وہ حق تلفی ہو، یہ تو میری ذمہ داری ہے کہ ان کے لیے کھانے کا انتظام کرے، کہیں ایسا تو نہیں۔ چنانچہ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوچ میں ڈوب گئے، فکر میں ڈوب گئے، اداس ہو گئے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں ذرا سنو، نبی کی سنت کیا ہے؟ میں اس کو سلام کرتا ہوں، اس عورت کی ہمت کو سلام کرتا ہوں، عورت ہو تو ایسی ہو۔ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اداسی کو دیکھ کر کے ان کی بیوی ان سے مخاطب ہوتی ہے اور کہتی ہے میرے سرتاج آپ مایوس کیوں ہو گئے، آپ غمگین کیوں ہو گئے؟ آپ کو معلوم ہے روزانہ ہم دونوں پیٹ بھر کر کے اور آرام کے ساتھ سوتے ہیں، پیٹ بھر کر کھانا کھاتے اور آرام سے اللہ پاک ہمیں سلاتے، آج اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم بھی بھوکے رہیں اور آپ بھی بھوکے رہیں، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم دونوں بھوکے سو جائیں، اس میں اللہ کی مرضی پہ ہم راضی ہیں، آپ غم نہ کریں، آپ مایوس نہ ہوں، آپ پریشان نہ ہوں، اللہ کی مرضی کے اوپر ہم راضی ہیں۔ بیوی کے یہ ہمت افزا کلمات، آج ویسی بیوی مل جائے، کیا قیمتی، کیا ہمت افزا کلمات تھے۔ کہنے لگی کہ مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے فیصلے کے اوپر ہم راضی ہیں، اللہ کی مرضی شاید آج یہی ہے کہ ہم دونوں بھوکے سو جائیں، کوئی بات نہیں ہے۔ چنانچہ وہ صحابی رسول سو گئے، بیوی بھی سو گئی۔ صبح اٹھنے کے بعد پھر ارادہ ہوا کہ اب کام کے تلاش میں جانا چاہیے۔ صبح جو ہے پھر کام کے تلاش میں اپنے گھر سے نکلتے ہیں اور بیوی پھر اس سنت کو زندہ کرتی ہے، ان کو چھوڑنے کے لیے دروازے پر آتی ہے اور مسکرا کر کے فی امان اللہ کہہ کر کے اپنے شوہر کو رخصت کرتی ہے۔ وہ صحابی رسول کام کے تلاش میں جب بازار پہنچتے ہیں، گھر سے باہر پہنچتے ہیں، اتفاق کی بات دیکھیے، پھر آج بھی کام نہ ملا، پھر پریشانی، پھر مایوسی، پھر اداسی ہاتھ، کوئی کام آج بھی نہ ملا۔
किसी ने इंतखाब न किया, वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मायूस फिर शाम के वक्त अपने घर लौटे। दिल में ख्याल है क्या होगा, आज भी वही मंजर जो कल था, घर में कई दिनों से कल से खाने के लिए एक दाना भी नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी बीवी का हक मैं मार रहा हूं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी बीवी जो है, एक शौहर दिल में ये ख्याल करते हैं कि मैं तो बर्दाश्त कर लूँगा लेकिन बीवी का क्या होगा, वो उदास हैं, वो गमगीन हैं, बीवी उसको परख लेती है और उनके उदासी को और उनके चेहरे के उसको लकीर को पढ़ करके और फिर वो कहती है मेरे सरताज क्या हुआ, क्या आज भी काम न मिला, कहा कि नहीं नहीं आज भी कोशिश के बावजूद काम नहीं मिल सका, कोशिश किया तलाश किया लेकिन आज भी मायूसी हाथ लगी, कोई काम आज भी न मिल सका, कोई काम नहीं मिला। बीवी ने हिम्मत दिलाई और कहा कि कोई बात नहीं है, अल्लाह के फैसले के ऊपर राजी हैं, मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, गमगीन होने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह के फैसले पे राजी है, अल्लाह की रजा यही है कि आज भी हम भूखे सो जाएं, कोई बात नहीं है, खुशी खुशी सो जाएं। चुनांचे फिर दूसरे दिन भी भूखे जो है शौहर भी सो गए और बीवी भी सो गई। सुबह तीसरे दिन जब बेदार हुए फिर काम के तलाश में निकले। देखिए क्या हिम्मत है, एक औरत की हिम्मत, हिम्मत से तकवा पैदा होता है, हिम्मत से इफ्फत आती है, हिम्मत से जो है रिज़्क़ हलाल की तौफीक मिलती है। अगर हमारी माएँ और बहनें पर्दे से जलसे को सुन रही हैं तो मैं उनसे मुखातब हूँ, आप तवज्जो के साथ सुने, एक बीवी जब बा हिम्मत हो, एक बीवी जब बा हौसला हो, एक बीवी जब हिम्मत से अपने शौहर के सामने पेश आए और अपने शौहर को हिम्मत दिलाए, क्या घर का मंजर होता है। चुनांचे तीसरे दिन सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब काम के तलाश में घर से निकलने का इरादा किए, ज़रा तवज्जो से सुनिए, वो फिर घर के घर से निकलने का इरादा करते हैं और उनकी बीवी फिर दरवाजे पे आती है रुख्सत करने के लिए, नबी की सुन्नत को ज़िंदा करते हुए फ़ी अमानिल्लाह कह करके और मुस्कुरा करके अपने घर से रुख्सत करती है। देखिए नबी की सुन्नत, हर एक सुन्नत का नफ़ा देखिए, आप काम करने के लिए फैक्ट्री में जाएं, आप काम करने के लिए ऑफिस में जाएं, आप काम करने के लिए कारखाने में जाएं, अगर आपका मूड दुरुस्त तो काम दुरुस्त होगा, अगर आपका मूड दुरुस्त नहीं तो काम दुरुस्त नहीं होगा। जिस दिन घर में खाने में नमक ज़्यादा हो या नमक कम हो तो समझ जाइए कि आज बीवी का मूड दुरुस्त नहीं है। अगर कपड़े का आस्तीन जो है वो दर्जी काटने में छोटा कर दे या बड़ा कर दे तो समझिए कि दर्जी का मूड दुरुस्त नहीं है। जापान में फैक्ट्री में काम करने वाले जो लोग जाते हैं, इंडस्ट्री जापान में बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियाँ और बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ, वहाँ पर मुलाजिम जो काम के लिए जाते हैं, बताया जाता है कि वहाँ पर फैक्ट्री के बाहर लाखों रियाल लाखों डॉलर खर्च करके और मूड को सही करने के लिए बेहतरीन फूल और बागीचे लगाए गए हैं और चहचहाते हुए परिंदे वहां पर सजाए गए हैं ताकि जो काम करने वाले फैक्ट्री में आए वो उन चहेते उन परिंदों की चहचहाट को सुन करके और फूलों की महक को सुन करके और उनका दिमाग दुरुस्त रहे, मूड खुशगवार हो जाए, फैक्ट्री के अंदर दाखिल हो, मूड सही रहेगा, काम सही बनेगा। ऐसा भी होता है, बाज लोग बेजौक होते हैं, उनको फूल से और पत्तियों से और परिंदों की चहचहाहट से भी मूड नहीं बनता है, उनके लिए फैक्ट्री वालों ने एक और इंतज़ाम किया, आगे दरवाजे पे जाएं तो कुछ जो है वो शीशे लगा दिए हैं, आईने लगा दिए हैं, अजीब व गरीब किस्म के वो शीशे, किसी में चेहरा छोटा नज़र आता है, किसी में बड़ा नज़र आता है, किसी में लंबा आदमी नज़र आता है, किसी में नाटा नज़र आता है। जब उस शीशे के पास काम करने वाले लोग पहुंचते हैं तो खुद ब खुद उनको अपने चेहरे को आईने में देखने के बाद उनको हंसी आ जाती है। अगर घर से बीवी मूड खराब करके भेजी है, वहां जाने के बाद मूड दुरुस्त हो जाता है, वो शीशे में अपने आप को देखती है, देखता है
तो खुद ब खुद उनके चेहरे के बनावट को देख करके और उनके चेहरे के तगैयर को देख, अपने चेहरे के तगैयर को देख करके और उनको हंसी आ जाती है। मुड़ दुरुस्त करने के लिए एक कारखाना वाला मुड़ दुरुस्त करने के लिए, एक इंडस्ट्री वाला मुड़ दुरुस्त करने के लिए, एक फैक्ट्री वाला लाखों रियाल खर्च कर रहा है। अरे जाओ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करो। अल्लाह के नबी सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल हो जाए, बगैर खर्चे के मुड़ दुरुस्त हो जाए। क्या सुन्नत है? आका की सुन्नत यह है कि जब मर्द घर से निकले काम के लिए तो बीवी मुस्कुरा करके और फी अमानिल्लाह कह करके और अपने शौहर को रुखसत करे। तीसरे दिन वो मजदूर सहाबी जब घर से मजदूरी के इरादे से निकलते हैं, चंद कदम चले हैं और बीवी आवाज़ देती है पीछे से, थोड़ा एक ज़रूरी बात आपसे करनी थी, मैं भूल गया, मैं भूल गई, आपसे वो ज़रूरी बात न कर सकी, इसलिए आप थोड़ा वापस आए। वो सोचने लगे, वो सहाबी, क्या बात रह गई, क्या ज़रूरी बात है? ऐ मेरी माँ और बहनों, ज़रा आप गौर से सुन लो, उनके जुमले में आपके लिए बड़ी कीमती नसीहत है। ऐ मेरी माँ और बहनों, उनके जुमले में वो सहाबी उनकी बीवी ने अपने शौहर को वापस बुला करके और जो जुमला कही है, जो बातें कही है, मेरी माँ और बहनों, आपके लिए उसमें बड़ी नसीहत है। काश के आज की हमारी माएँ, आज की हमारी बहनों के अंदर वो ख्याल पैदा हो जाए, घरों का माहौल दुरुस्त हो जाए। क्या कहती है, क्या लाजवाब बात कहती है, वापस बुलाती है और बुला करके आहिस्ते से कहती है कि मेरे सरताज सुनो, आज तीसरा दिन है, पहले दिन भी काम न मिला, दूसरे दिन भी काम न मिला, कहीं ऐसा ना हो आज तीसरा दिन है, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, कहीं ऐसा ना हो कि आज भी आपको काम ना मिले, आज भी आपको मजदूरी ना मिले और काम ना मिलने के बाद कहीं ऐसा ना हो कि आप गलत फैसला कर लें और हलाल के बजाय कोई हराम गिजा की तरफ, हराम की तरफ आप बढ़ जाएं और मेरे लिए, मेरा ख्याल करते हुए, मेरी मजबूरी का फायदे को देखते हुए आप कहीं हलाल के बजाय कोई हराम लुकमा घर में न ले आए। इसलिए मेरे सरताज, अल्लाह ना करे आज काम ना मिले, अगर ऐसा हो गया और काम ना मिला तो अल्लाह के फैसले पे जिस तरीके से कल राजी थी, आज भी मैं अल्लाह के फैसले पे राजी रहूंगी, आप हराम रिस्क घर ना लेकर के। तीसरे दिन, दूसरे दिन की एक बात रह गई, जब दूसरे दिन जब वो वापस आए और कुछ भी घर में नहीं था और बीवी ने जब उन्हें मायूस, बीवी को देख करके सहाबी ने बीवी से ये कहा था दूसरे दिन कि मैं आज भी काम ना मिला, मैं जाता हूँ कहीं से कर्ज लेकर के आता हूँ, उधार लेकर के आता हूँ, तो दूसरे दिन बीवी ने कहा था कि नहीं, दूसरे के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह के फैसले के ऊपर राज़ी है, राज़ी हूँ, अगर अल्लाह का यही फैसला है तो अल्लाह के फैसले पे राज़ी, भूखा सोने के लिए तैयार, लेकिन दूसरे के सामने हाथ फैलाने की इजाज़त नहीं देती है। और तीसरे दिन यह कीमती नसीहत करके भेजती है, अगर मायूसी हो जाए, काम ना मिले तो कोई बात नहीं है, लेकिन हराम रिस्क लेकर के ना, हराम रिस्क लेकर के ना। मेरी माओ और बहनों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, आप अपने अंदर ये सिफत पैदा कीजिए, अपने अंदर ये खूबी पैदा कीजिए, अपने अंदर ये कमाल पैदा कीजिए। हिम्मत से जो है वो तकवा पैदा होता है, हिम्मत से इस्मत की हिफाजत होती है, हिम्मत से निगाहों की हिफाजत होती है, हिम्मत से हया अपने अंदर पैदा होता है, हिम्मत से सारे मसाइल हल होते हैं, हिम्मत से सारी परेशानियां दूर होती हैं। अपने अंदर हिम्मत पैदा करें, अपने अंदर जज्बा पैदा करें, आपके अपने अंदर वो हौसला पैदा करें, आपकी हिम्मत, आपका हौसला आपके शौहर के लिए, आपके घर के लिए, आपके माहौल के लिए बड़ा जो है वो कामयाबी का सबब साबित होगा। ये बात बीच में, शुरू में यहाँ से ये बात पैदा हो गई कि बहुत से हमारे मजदूर तबके के लोग
यहाँ पर बैठे हुए हैं, मैंने कुछ लोगों के चेहरे को देखा और चेहरों को देख करके और इस बात पर ये बात आई कि सबका मूड दुरुस्त है या नहीं है, मूड कहाँ से दुरुस्त होता है, नबी की सुन्नत क्या है, इस पे ये बात याद आ गई और इस सहाबी का वाकया मैंने आपके सामने पेश किया। मैंने आपके सामने कुरान करीम की एक आयत पढ़ी है, ये जलसा मदरसे का है। क्या नाम है मदरसे का? मदरसे का नाम है तजवीदुल कुरान, कस्बा कोला। मौलाना शहादत साहब जो मदरसे के ज़िम्मेदार हैं यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं और ये आपके गांव का इदारा है, ज़िम्मेदार दानिश्वरान यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। मदरसे के हवाले से एक बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, ये मदरसे जो मुल्क के अंदर चल रहे हैं सिर्फ आपके बंगाल में नहीं, सिर्फ बिहार में नहीं, सिर्फ झारखंड में नहीं, बल्कि पूरे मुल्क हिंदुस्तान में जो दीनी इदारे चल रहे हैं, दीनी मदरसे चल रहे हैं, इन मदरसों का ताल्लुक कहाँ से है, इन मदरसों की तारीख क्या है, इन मदरसों की निस्बत कितनी ऊंची है और इन मदरसों का वजूद कहाँ से है, इस जानिब में थोड़ी सी एक निशानी, एक झलक आपके सामने पेश करना चाहता हूं ताकि आपकी निगाहों में मदरसे की अजमत, मदरसे की इफादियत और मदरसे की ज़रूरत आपकी निगाहों में आ जाए। आज के इस दौर में एक मुसलमान के लिए कितना ज़रूरी है कि उनके पास दीनी इदारे हों, एक मुसलमान के लिए कितना ज़रूरी है कि उनके गांव में, उनके महल्ले में कुरान करीम की तालीम का बेहतर इंतज़ाम हो, कुरान करीम की तिलावत का, कुरान करीम की तालीम और ताल्लुम का माकूल इंतज़ाम हो। ये मदरसे कहां से शुरू हुए मेरे दोस्तों, मेरे नौजवानों, मेरे भाइयों, सुनो, जब प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में मुतकिफ़ थे, दो जहाँ के सरदार गारे हिरा में मुतकिफ़ हैं, अल्लाह के नबी सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह हैं, अब मोहम्मद रसूलुल्लाह बनने जा रहे हैं, अब अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके सर पे ताजे नबुव्वत सजाने वाले हैं, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनने वाले हैं, उनकी उम्र मुबारक 40 साल है, गारे हिरा में आप मुतकिफ़ हैं, अल्लाह का फरिश्ता, मुकद्दस फरिश्ता हजरत जिब्राइल अमीन आपकी खिदमत में, वो मुकद्दस फरिश्ता, अल्लाह का मुकद्दस फरिश्ता आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और अल्लाह का कलाम लेकर के आपकी खिदमत में, अल्लाह का कलाम लेकर के हाजिर होते हैं, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का कलाम, ये पहली वही मुकद्दस फरिश्ता हजरत जिब्राइल अमीन के जरिए से आपको दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अव्वलीन वही से सरफराज होने के बाद मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनने के बाद आप गारे हिरा से वापस हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ़ लाते हैं। उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली के कुछ कलिमात अर्ज़ करती हैं। जब आका अपनी उस कैफियत को बयान फरमाते हैं जो पहली वही के वक्त आका के ऊपर जो कैफियत हुई थी, उस कैफियत को जब आका बयान फरमाते हैं और फरमाते हैं जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे डर हो रहा है कि कहीं मेरी जान न चली जाए, उस वक्त हजरत खदीजा ने तसल्ली के जो कलिमात कहे थे वो बड़े हिम्मत अफजा और वो बड़े तारीखी जुमले, बड़े कीमती जुमले, वो तसल्ली के कलिमात उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा ने आपके सामने वो तसल्ली के कलिमात पेश किए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम हजरत खदीजा के सामने पेश फरमाया, हजरत खदीजा ने इस्लाम को अपने सीने से लगाया, नबी की नबूवत का इकरार फरमाया, आपने इस्लाम हजरत सिद्दीक अकबर के सामने पेश फरमाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इस्लाम को अपने
आपने सीने से लगाया, नबी की नबूवत का इकरार किया, आपने इस्लाम अली के सामने पेश किया, हजरत अली ने इस्लाम को अपने सीने से लगाया और नबी की नबूवत का इकरार किया। अब आपके दीवानों में हजरत खदीजा, आपके दीवानों में हजरत सिद्दीक अकबर, आपके दीवानों में हजरत अली, आपके दीवानों की तादाद रोज बढ़ती रही, रोज बढ़ रही थी। सहाबा आपके ऊपर ईमान ला रहे थे, सहाबा की मुकद्दस जमात बनती चली जा रही थी, एक जमात बन गई, दीवानों की एक तादाद हो गई। अब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फिक्र लाहिक हुई कि ये सहाबा की जमात, इनकी तालीम के लिए, इनकी तरबियत के लिए कोई निज़ाम होना चाहिए, कोई दरसगाह की ज़रूरत है जहाँ पर इनको कुरान सिखलाया जाए, जहाँ इनके सामने अल्लाह का कलाम पेश किया जाए, अल्लाह का पैगाम पेश किया जाए, कुरान करीम सिखलाया जाए, निज़ाम मुस्तफ़ा इन्हें सिखलाया जाए। इसके लिए किसी दरसगाह की ज़रूरत है, इसके लिए किसी तरबियतगाह की ज़रूरत है। अब वो दरसगाह का इंतज़ाम, वो तरबियतगाह का इंतज़ाम, उसके लिए सबसे पहले दारे अरकम को चुना गया, जो हजरत अरकम का घर था, उस घर का इंतखाब हुआ और सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन अपने अपने औकात को फारिग करके, अपने अपने औकात को मुतय्यन करके और दारे अरकम में पहुँचते। वहाँ पर अल्लाह के नबी मुअल्लिम हैं और ये सहाबा मुतअल्लिम हैं, वहाँ पर अल्लाह के नबी मुअल्लिम हैं, उस्ताद हैं और ये सहाबा मुतअल्लिम हैं, शागिर्द हैं। अल्लाह के नबी उनके सामने अल्लाह का कलाम पेश फरमाते, उन्हें सिखलाते, उनकी तरबियत करते, उनके सामने कुरान करीम की तालीम भी पेश, तालीम फरमाते। वो सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाईन उस वक़्त तक के हजरत अरकम के यहाँ दारे अरकम में पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला जारी रखते हैं। उस वक़्त तक के ये दरसगाह वहाँ पर कायम रहा, दरसगाह में तालीम की